दोस्तों ये है Redmi 12 5G। ऑलरेडी 2 महीना इस फोन को मैंने यूज़ किया। आप में से जो यूज़ कर रहे हो और सोच रहे हो परचेस करने के लिए, आपके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप में से बहुत यूज़र एक्चुअली शेयर किया हो इस फोन का जो साउंड का क्वालिटी है बहुत लो है, स्पेशली आउटडोर कंडीशन पर तो बहुत ही लो लग रहा है। तो फाइनली साउंड के बारे में आज देखेंगे, साउंड एक्चुअली लो है और हाई है और ठीक ठाक है, सब कुछ बताएंगे। दोस्तों वीडियो को अंत तक देखिए और सब्सक्राइब कर दीजिए इस तरह का वीडियो पाने के लिए। आगे जाकर इस फोन का फुल रिव्यू भी आने वाला है। देखिए दोस्तों, इस फोन के साथ आपको एक्चुअली सिंगल मोनो स्पीकर देखने के लिए मिलता है, कोई भी डुअल स्टीरियो स्पीकर का सेटअप भी नहीं है। और आउटडोर कंडीशन पर स्पेशली नॉइस एरिया पर साउंड आपको थोड़ा लो लगेगा, ये फैक्ट है, जेन्युइनली मैं बोल रहा हूँ, थोड़ा लो आपको लगेगा। रिंगटोन भी आप ठीक तरह सुन नहीं पाओगे, बट इंडोर कंडीशन पर चेंज हो जाता है। इंडोर कंडीशन पर ठीक ठाक है, एवरेज क्वालिटी का है, बट इधर साउंड थोड़ा ज़्यादा होना चाहिए था, ये मैं फैक्ट के साथ बोल रहा हूँ। थोड़ा इधर लो आपको जेन्युइनली लगेगा साउंड। और सॉफ्टवेयर अपडेट के साथ ये फिक्स्ड होता है कि नहीं होता है वो बात की बात है, बट थोड़ा लाउड होना चाहिए था। बट जो प्राइस है ये प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक भी आपको लगेगा। दोस्तों फुल रिव्यू के लिए एक्चुअली वेट कीजिए, फुल रिव्यू जल्द से जल्द आ रहा है।